सर्दी, खांसी व जुकाम व गले में दर्द और खारिश होने पर बस एक बार लेने से ही हमेशा के लिए हो जाएगी दूर। नमस्कार। सर्दी, खांसी और जुकाम का होना दोस्तों एक आम बात है, लेकिन ठंड के मौसम में हल्की सी भी लापरवाही हमें इसकी चपेट में ले जाती है और बार बार दवाई खाने के बावजूद भी अगर आपका सर्दी, जुकाम और कफ दूर नहीं हो रहा या फिर आप इसकी चपेट में बहुत जल्दी आ जाते हैं तो ये उपाय आपके लिए है। और दोस्तों आप इस वीडियो को पूरा देखिए, क्योंकि ये जो उपाय है ये आपकी पुरानी से पुरानी सर्दी और जुकाम जैसी समस्या को दूर करने के लिए बहुत फायदेमंद है। तो चलिए ये जानते हैं कैसे आपको इसे बनाना है और कैसे इसका इस्तेमाल करना है। इस उपाय को तैयार करने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पर इस्तेमाल करेंगे पानी का। आपको यहाँ पर दोस्तों 2 कप पानी ले लेना है और इसके बाद हम यहाँ पर लेंगे 1 चम्मच जीरा। जीरा दोस्तों आपकी सर्दी और जुकाम के लिए बहुत फ़ायदेमंद है और साथ ही साथ ये आपके सिर दर्द व बंद नाक को खोलने के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। आपको यहाँ पर दोस्तों जीरे का पानी तैयार करना है। इसके लिए आपको 2 कप पानी में 1 चम्मच जीरा जो है उबालने के लिए डालना है और इसे तब तक उबालना है जब तक ये जो पानी है आपका 1.5 गिलास ना हो जाए। और 1.5 गिलास पानी होने के बाद आप जीरे को छान लीजिए और उसका पानी अलग कर लीजिए और उसके बाद आपको जीरे का पानी कुछ इस तरह से देखने को मिलेगा। अब हम यहाँ पर इस्तेमाल करेंगे तुलसी के पत्तों का। तुलसी के पत्तों में दोस्तों 100 से अधिक औषधीय गुण पाए जाते हैं और ये हमारी सर्दी, जुकाम और खांसी जैसी समस्या के इन्फेक्शन को दूर करने के लिए बहुत ही फायदेमंद है। आपको 7 से 8 तुलसी के पत्ते लेने हैं और उन्हें अच्छे से साफ कर देना है। उसके बाद आपको इस पानी को फिर से उबालने के लिए रखना है और उसमें ये जो तुलसी के पत्ते हैं आपको इसमें डाल देने हैं। इसके बाद दोस्तों हम यहाँ पर थोड़ा सा लेंगे अदरक को। अदरक दोस्तों हमारे शरीर में ठंडक को निकालता है और शरीर में गर्मी करता है, जिससे हमें सर्दी, जुकाम जैसी बीमारी से बचने में फ़ायदा होता है। यहाँ पर आपको अदरक को कद्दूकस कर लेना है और इसका 1 चम्मच जो है अदरक आपको इस काढ़े को तैयार करने के लिए इसमें डाल देना है। और अब हम इसको धीमी आंच पर धीरे धीरे गर्म होने के लिए छोड़ देंगे और जब ये 1.5 गिलास पानी गर्म होने के बाद 1 गिलास रह जाएगा तब जो है आपको इस पानी को छानकर अलग कर देना है। अब जो है हमारा ये काढ़ा अच्छे से तैयार हो चुका है। इस काढ़े में हल्की मिठास लाने के लिए हम यहाँ पर इस्तेमाल करेंगे शहद का। शहद दोस्तों मिठास लाने के साथ साथ हमारे गले में अगर किसी भी तरह की खारिश या जकड़न हो उसे ख़त्म करने के लिए फ़ायदा करता है। यहाँ पर आप अपने स्वाद के अनुसार 1 से 2 चम्मच शहद का प्रयोग कर सकते हैं। ध्यान रखें दोस्तों जब ये काढ़ा गर्म हो तभी आप इसमें शहद को मिलाइए ताकि ये अच्छे से घुल जाए। तो चलिए ये देखते हैं आपको इसका इस्तेमाल कैसे और कब करना है। इस काढ़े का इस्तेमाल दोस्तों आप दिन में कभी भी कर सकते हैं, लेकिन अगर आप इसका प्रयोग सुबह करेंगे तो ये आपके लिए ज़्यादा फायदेमंद रहेगा। आपको इसे लेते समय ध्यान रखना है कि आपको ना तो इसको लेने से 1 घंटा पहले कुछ खाना है और ना ही 1 घंटे बाद तक कुछ खाना है। आपको इसे दिन में सिर्फ 1 गिलास लेना है और अगर आपको बंद नाक की समस्या ज़्यादा है और सांस लेने में दिक्कत होती है तो आप 2 से 3 गिलास पानी में 1 चम्मच जीरा और 4 से 5 लौंग गर्म करने के लिए छोड़ दीजिए और जब वो पानी उबल कर आधा हो जाए तब आप उस पानी को छान कर उसकी भाप लीजिए। ऐसा करने से आपको बंद नाक को खोलने में बहुत फ़ायदा मिलेगा। इस नुस्खे के पहले इस्तेमाल से ही आपको सर्दी, खांसी और कफ जैसी समस्या से काफ़ी राहत देखने को मिलेगी और पुरानी से पुरानी खांसी, जुकाम, कफ और गले में दर्द जैसी समस्याएं इसके लगातार इस्तेमाल से पूरी तरह से दूर हो जाएंगी। आज की ये जानकारी पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए और अपने उन दोस्तों में भी शेयर कीजिए जिनके ये समस्या है। साथ ही साथ चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि इसी तरह की वीडियोज़ आपको मिलती रहें। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।